एसएस गाड़ी है ये। एसएस गाड़ी का काम होने के लिए आई है ये। एक मैंने कार्बोरेटर की सेटिंग किया है, धो धा के साफ़ सुथरा करके। ये है कार्बोरेटर इसका मैंने किया है, क्लीन करके लगाया है दोबारा। गाड़ी एकदम वो मक्खन हो गई है। और पाजी ने नई बैटरी निकलवा रखा है। गाड़ी एकदम मैंने तैयार करके मक्खन हो गई है। एसएस है गाड़ी है। एक चौक केबल डालना है इसका, एक इसका चौक केबल डालना है। ये पुरानी वाली चौक केबल ये रही, ये निकाला हुआ है मैंने बाहर। चौक केबल है ये, चौक केबल है। सुजुकी एसएस चौक केबल ये डालूँगा, गाड़ी एकदम मक्खन हो जाएगी। सारा मैंने खोल लगे सब सेट करना है, इसको तरीके से करके देना है।